प्लम्बर का सामान के बारे में, इसके यूज क्या क्या होता है। ये प्लम्बर का सामान है, ये CPVC है, ये 1 इंच का FTA है, ठीक है। और ये 1 इंच का सॉकेट है, इसे टेल पीस बोलते हैं। और ये 1 इंच का यूनियन है, और 1 इंच का ये टी हो गया 1 इंच का। और ये वॉल्वर हो गया 1 इंच का, वॉल्वर बोलते हैं इसको, ऑन ऑफ करने के लिए है ये टी का यूज तीन तरफ ले जाने के लिए किया जाता है।